साइटिक नर्व का पेन आ रहा है, जिससे L4 या L5 में बल्ज आ जाता है, जिसके कारण ये पेन होता है। इसमें ट्रीटमेंट ले लीजिए आप, यहाँ ये डॉक्टर साहब के पास मेडिसिन खाने की ज़रूरत नहीं है, मेडिसिन का कोई फ़ायदा नहीं है, ऑपरेशन का कोई फ़ायदा नहीं है, ये सब बेकार की चीज़ें हैं। आप यहाँ आइए और लूज, एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, वेरी गुड। एक लंबा सांस, छोड़ेंगे, वेरी गुड। और लूज करेंगे, ढीला छोड़ेंगे, गर्दन एकदम लूज करेंगे, वेरी गुड। आपने नहीं मूव नहीं करना, लूज, वेरी गुड। उल्टे उगलेंगे, इजी, लूज करेंगे, करवट पाएंगे भी, इजी। एक लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, वेरी गुड। करवट पाएंगे, एक लंबा सांस लेके छोड़ेंगे, सीधे लेटेंगे, हल्का सा पड़ जाएंगे, वेरी गुड, इजी। एक लंबा सांस लेके छोड़ेंगे, बैठिए, चलिए ये कल गया। एक नंबर सांस, छोड़ेंगे, थोड़ा चल के आएंगे और बताएंगे क्या कैसा लग रहा है आपको। अभी ऑडियंस देख रही है आपको, तो पहले अपना नाम बताएंगे, आपको प्रॉब्लम क्या थी, और उसके बाद जब ट्रीटमेंट लिया है आपने, उसके बाद आपको कैसा लग रहा है ये बताइए। मेरा नाम मोहम्मद सरदार, और मुझे साइटिका की प्रॉब्लम थी। जब से डॉक्टर साहब का ट्रीटमेंट हुआ है बहुत ज़्यादा सुकून मिला है, बहुत आराम मिला, अभी मैं बहुत बेहतर महसूस कर रहा हूँ। तो थोड़ा सा आप अपने ये बताइएगा, जैसे कितने सेटिंग्स ली ली आपने? 5वीं सीटिंग है, और 5वीं सीटिंग के साथ साथ क्या आपको कोई मेडिसिन वगैरह रिकमेंड की यहाँ पे? अच्छा, विदाउट मेडिसिन आपका ट्रीटमेंट किया है। ओके, तो इसमें आपको कोई साइड इफेक्ट वगैरह दिखाई दिया? ओके, तो जैसे अभी आपको ऑडियंस जो देख रही है, आप उनको क्या मैसेज देना चाहेंगे कि अगर किसी को भी साइटिक नर्व का पेन आ रहा है, जिससे L4 या L5 में बल्ज आ जाता है, जिसके कारण ये पेन होता है, तो अगर कोई इस तरीके का प्रॉब्लम से सफर कर रहा है, तो आप उनको क्या कहना चाहेंगे कि कोई इस चीज में ट्रीटमेंट लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए? जी बस मुझे यही कहना है कि इसमें ट्रीटमेंट ले लीजिए आप, यहाँ ये डॉक्टर साहब के पास मेडिसिन खाने की ज़रूरत नहीं है, मेडिसिन का कोई फ़ायदा नहीं है, ऑपरेशन का कोई फ़ायदा नहीं है, ये सब बेकार की चीज़ें हैं। आप यहाँ आइए और इंशाअल्लाह सब सही होगा। ओके, तो जैसे फ्रेंड्स आपने देखा कि हमारे सरदार जी ने अपना फीडबैक आपके साथ शेयर किया है। अगर आपको भी इस तरह की कोई प्रॉब्लम है, लाइक सर्वाइकल स्पॉन्डिलोलाइसिस का अगर आपको प्रॉब्लम है, या डिस्क बल्ज का प्रॉब्लम है, या डिफ्यूज बल्ज का प्रॉब्लम है, या आपको स्कॉलोसिस का प्रॉब्लम है, तो आपको विदाउट मेडिसिन आपको ट्रीटमेंट दिया जाता है और इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है। और आप भी इस तरह की कोई प्रॉब्लम से सफर कर रहे हैं, तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। जो हमारा नंबर रिवील हो रहा है डिस्प्ले पर, आप इस पर भी कांटेक्ट कर सकते हैं, या कमेंट बॉक्स पे भी आप हमसे कमेंट करके कांटेक्ट कर सकते हैं। यहाँ तक वीडियो को देखा है तो बहुत बहुत थैंक यू।